तो आज का वीडियो है हमारा कि चार्जर में फ्यूज कैसे जोड़ें। तो फ्रेंड, आज हमारे पास है MI का चार्जर और हम इसे खोलेंगे और चार्जर खोलने पे आप देखेंगे कि इस तरह का उसके अंदर का सीन होता है। और चार्जर में अधिकतर जो होता है फ्यूज खराब होता है, क्योंकि फ्यूज जो होता है चार्ज लाइट ज़्यादा हो जाने की वजह से खराब हो जाता है। तो इस फ्यूज को हम जोड़ने के लिए लेंगे एक पतला सा वायर और पतला सा वायर फ्यूज पर जोड़ देंगे। हर चीज़ का जुगाड़ी तुम्हारा अपना देसी इंजीनियर रज्जू तिवारी। तो देखिए, इस वायर को हम इस तरह से इस फ्यूज पर जोड़ेंगे और ध्यान रखना कि जो तार हो पतला हो एकदम। तो इस तरह से हम जोड़ने के बाद इसको अब बंद करना चाहिए। तो इसको हम बंद करेंगे। तो जब इसको हम ये तैयार है चार्जर, अब इसे आप लगा सकते हैं। चेक करिए।